दोस्तों, मैं आज ग्राइंडर मशीन की अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। ये लाइबिट कंपनी का है जो 1600 रुपये में बाज़ार में उपलब्ध है। तो चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं। इससे एक ये मिला जो पकड़ने के लिए काम आता है। ये है मेरा ग्राइंडर मशीन और इसमें एक इसका जो टाइट करने का ब्लेड टाइट करने का होता है वो ये मिला है और ये भी इसमें शामिल है। तो चलिए इसका फिटिंग कैसे होता है सो देख लेते हैं। सबसे पहले इसे हम खोलेंगे। खोलने के बाद ये भी हमारा ओपन हो जाता है। अब हमको ये वाला लगाना है, तो इसको हम अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो ये अक्सर इस प्रकार से रहेगा, यानी ये साइड इधर रहेगा ताकि काटते समय हमें कुछ पड़े नहीं। तो चलिए हम इसे इसमें फिट कर देते हैं। ये इस प्रकार से रहेगा। अब हम इसका स्क्रू को टाइट कर देंगे। इसको फिटिंग करेंगे। तो हम इसको दो साइड में भी फिटिंग कर सकते हैं, इधर भी कर सकते हैं और इधर भी। देखिए आपको जिधर सुविधा लगे इधर से फिटिंग कर सकते हैं। तो चलिए हम ऊपर में ही फिटिंग करते हैं। और अब हमको इसमें ब्लेड लगाना है। ब्लेड लगाने से पहले इसे डाल देंगे। देखिए इसका यहाँ पे हाथ है। ये वाशर है जो ब्लेड के साथ ही मिलता है। अब हम इसमें ब्लेड लगाएंगे। ये ब्लेड लोहा को काटने से यूज में आता है। ब्लेड फिट हो गया। अब इसको से इसको हम टाइट करेंगे। इसके बाद इसके मदद से हम इसे पूरी तरह से टाइट कर देंगे। इसको टाइट करने के लिए इधर एक पुश बटन दिया होता है। पहले हमको पुश बटन को दबाए रखना होता है, उसके बाद हम इसके सांचे पे लगाएंगे। उसके बाद इसको घुमाएंगे।
अभी ये नहीं रहा। तो पूरी तरह से टाइट हो चुका है। इसको चला चलिए देखते हैं। इसे ओपन कर लेंगे। बोर्ड में लगाएंगे और स्विच ऑन है। हम चलाते हैं। इसका बटन पीछे चालू किया है और ऑन है ये। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, साथ में सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि ऐसे मेरे नए वीडियोस को आप देख सकें।